घूमोगे? हाँ एकदम। क्या नहीं देखेगा हाँ एकदम। क्या नहीं देखेगा? आइए मैं दिखाता हूँ। ये बीच है यहाँ पे। हाँ क्या नाम है? बालू नहीं है। बालू नहीं है? बालू नहीं है, सिर्फ गोल गोल पत्थर है। बस खाली पत्थर ही है। उसका जगह का नाम है रिवियर डे गाले। रिवियर डे गाले। गाले मतलब फ्रेंच नाम है। फ्रेंच नेम है। गाले मतलब छोटा छोटा पत्थर और गोल वाला। ओके। हाँ तो इसलिए ये जगह का नाम है रिवियर डे गाले। रिवियर मतलब नदी। हाँ नदी जैसा गाले। तो गोल गोल वाला। मामू आप भी तो हिंदू हो ना? हाँ हिंदू हूँ। आपके पूर्वज लोग पहले यहाँ रहते थे। हाँ इंडिया से आए थे ना, अब यहाँ सेटल हो गया ना। पानी ठंडा है। बहुत ही पथरीला, बहुत ही नुकीलेदार जो कि यहाँ के पत्थर है और बहुत ही चलना बहुत ही डिफिकल्ट है। फिर भी जो है कि आगे जो है बढ़े जा रहे हैं क्योंकि कुछ ना कुछ बहुत ही आगे कुछ इंटरेस्टिंग है जो कि यहाँ से मैंने आपको दिखाया भी और यहाँ से भी मैं आपको दिखा दूँ। वो पीछे साइड में एक टापू है और मैं भी एक टापू पे ही हूँ अभी फ़िलहाल में। लेकिन जो यहाँ के नीचे जो पत्थर है ना बहुत ही नुकीलेदार है, बहुत ही चुभ रहे हैं पैरों में, इसलिए मैं चप्पल पहन के जा रहा हूँ। यहाँ पे चप्पल मैं पहना हूँ और जो है कि वहाँ से देख सकते हैं उस साइड से अभी जो है मैंने पानी को क्रॉस करके आया। यहाँ से बीच में पानी थी और ये यहाँ भी एक छोटा टापू है जो जिस पे मैं खड़ा हूँ और पीछे एक वहाँ पे आप देख सकते हैं वहाँ पे एक टापू है छोटा सा। बहुत ही ज़्यादा डेंजर व्यू है यहाँ का, बहुत ही ज़्यादा मतलब देख के ना बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा है कि कहीं अगर आदमी अभी गया ना और जिसको स्विमिंग नहीं आती है वो बहुत ही मतलब बच नहीं सकता है, मतलब बहुत ही डेंजर है। मेरे को बहुत डर लगता है पानी से। तो समुद्र में मछली कैसे पकड़ते हैं? मछली पकड़ने का आनंद बहुत आता है लेकिन खाने में मन नहीं करता। देखते हैं, ट्राई करते हैं मछली पकड़ने में आती है कि नहीं आती। मछली पकड़ने में नहीं आया यार। If we both agree there'll be no one else left to blame, we can go through with this then go back to being the same. To love and hold is over it, we aren't together.